अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू लेटेस्ट न्यूज़ चैनल। खांसी की शरबत ने 66 बच्चों की जान ले ली। खबरदार, ये शरबत इस्तेमाल न करें। बच्चों में खांसी, नज़ला ज़ुकाम तो आम बात है, लेकिन इसके इलाज के लिए अक्सर आम सिरप और दवाओं का ही इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन अफ्रीकी मुल्क में यही खांसी नज़ले का सिरप जानलेवा साबित हो गया। अफ्रीकी मुल्क गाम्बिया ने बहाती अद्वियात और सिरप दरामद की थी, जिनके इस्तेमाल से 66 बच्चे जान की बाजी हार गए। ज़राए के मुताबिक बहाती फार्मेसी मेडन फार्मास्यूटिकल्स की जानिब से ये सिरप बनाई गई थी, जिसकी फैक्ट्री बहाती शहर हरियाणा में वाक़ई है। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक बहाती कंपनी के बनाए गए 4 सिरप जानलेवा साबित हुए हैं। आलमी इदारे सेहत की जानिब से की जाने वाली तहकीक के मुताबिक इन तमाम सिरप में केमिकल की मिकदार हद से ज़्यादा है, जिसने इंसानी सेहत के लिए ख़तरा पैदा किया। इदारे की जानिब से इंकशाफ किया गया कि डाई एथिलीन ग्लाइकोल और एथिलीन ग्लाइकोल इंसान के पेट का दर्द, उल्टियाँ, डायरिया, पेशाब करने में मुश्किल, सर दर्द, दिमागी तौर पर कमज़ोरी समेत गुर्दे भी ख़राब कर सकती हैं। ये दवाएं अगरचे पाकिस्तान में नहीं, ताहम आपके अजीज़ो अकार पाकिस्तान से बाहर जहाँ कहीं भी रहते हैं, इन्हें आप मुताला कर सकते हैं और इस जानलेवा सिरप से बच सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दें। मज़ीद ऐसी वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।